एक दिन एक कौआ बहुत भूखा था। दिन भर उड़ा, लेकिन कहीं भी खाना नहीं मिला। उसका गाला सूख गया और पेट छिलकने लगा। तब अचानक उसने एक घर के आंगन में रोटी का एक बड़ा टुकड़ा देखा। उसने झट से उस रोटी को उठाया और एक पेड़ पर जाकर बैठ गया। तभी नीचे से एक चालक बिल्ली आई। उसने रोटी देखी और सोचा, ये तो मजेदार लग रही है। उसने एक चाल चली। बिल्ली बोली, कौए भाई, तुम्हारा आवाज कितना मधुर है, एक गीत तो सुनाओ। कौआ खुश हो गया। जैसे ही उसने मुंह खोला, रोटी उसकी चोंच से गिर गई। बिल्ली ने तुरंत रोटी उठाई और भाग गई। कौआ हैरान रह गया। तब कौआ बोला, लालच बुरी बाला है। मुझे समझ गया कि हर तारीफ सच नहीं होती।